In the previous video lecture, we have seen the transfer section of a leaf and the structure present inside it. We have also seen the structure of the chloroplast, and we have seen how guard cells are able to regulate the opening and closing of the stomata. So hi, in today's video lecture, we are going to learn about the phases of the photosynthesis, the actual process of the photosynthesis. और इसके अंदर हम ये सीखेंगे कि कैसे प्लांट फोटोसिंथेसिस करते हैं और अपना खाना बनाते हैं. So first thing first, let's just understand the basics of this particular video lecture. And इसके अंदर हम क्या करेंगे phases of photosynthesis में. सबसे पहले plant करेगा capture of sunlight. Plant will capture a specific wavelength of sunlight. We will see that in a minute. Then next, after capturing sunlight, some high energy intermediates are formed. So some high energy intermediates are formed. And then the carbon dioxide that a plant taken in is converted into glucose. That is C6H12O6. Here you can one thing point out over here is के glucose के structure में, glucose के formula में, molecular formula में hydrogen present है, carbon present है and oxygen present है. Whereas carbon dioxide के molecular formula में carbon present है और oxygen present है, but there is a hydrogen that is missing over here. There is a hydrogen that is missing over here that is present in the structure of glucose. Hence हमें इस carbon dioxide को hydrogen देनी पड़ेगी. हमें इस कार्बन डाइऑक्साइड को हाइड्रोजन देनी पड़ेगी विद द हेल्प ऑफ अ सूटेबल हाइड्रोजन डोनर. सो वी आर बी नीडिंग ओवर हेयर इज दैट कि मुझे एक हाइड्रोजन डोनर चाहिए अपने प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस में. तो सबसे पहले इन तीन फेजेस के अंदर हम इसको पढ़ेंगे. सबसे पहले हम क्या करेंगे, कैप्चरिंग ऑफ सनलाइट करेंगे. उसके बाद कैप्चरिंग ऑफ सनलाइट की मदद से, सनलाइट की मदद से हम फॉर्मेशन करेंगे हाई एनर्जी इंटरमीडिएट्स का. रिमेंबर दैट दीज हाई एनर्जी इंटरमीडिएट्स विल बी फॉर्म्ड ड्यूरिंग द रिएक्शन and similarly will be consumed during the reaction. Hence, these will not be visible as the side product or the final product. So, ये जो high energy intermediates होते हैं, ये reaction के दौरान बनेंगे, photosynthesis reaction के दौरान बनेंगे, और photosynthesis reaction के दौरान ही ये utilize हो जाएंगे. That's why ये high energy intermediates कभी भी product के रूप में निकल कर नहीं आएंगे. So, और next step हम क्या करेंगे, carbon dioxide का reduction करेंगे. हम यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड को रिड्यूस करेंगे टू फॉर्म द ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स. और यहाँ पर हमें एक सूटेबल डोनर चाहिए, हाइड्रोजन डोनर, ताकि हम कार्बन डाइऑक्साइड को रिड्यूस कर सके. एज यू ऑलरेडी नो दैट एडिशन ऑफ द हाइड्रोजन इज नोन एज रिडक्शन. ओके, लेट्स मूव फर्दर. द फेजेस ऑफ फोटोसिंथेसिस कैन बी डिवाइडेड इंटू टू फेजेस. फेजेस ऑफ फोटोसिंथेसिस, फर्स्ट इज लाइट रिएक्शन एंड next is consequently dark reaction. So what happened during light reaction? In a simple way, light reaction ke andar hum sunlight ko capture karenge, capturing of sunlight, hum iske andar sunlight ko capture karenge, and it is a light dependent phase. ये आपके पास में कैसा होता है, एक light dependent phase होता है, क्योंकि ये sunlight पर directly depend करता है. Whereas, dark reaction जो होती है ये sunlight पे directly depend नहीं करती है. और mind it, dark reaction का यहाँ पर ये मतलब नहीं है कि ये जो reaction है ये रात में चलती है या फिर ये reaction night में चलती है. This is incorrect. Dark reaction दिन में ही चलती है. We will definitely see that and we will definitely clear this confusion over the name of this dark reaction. It is a misnomer. It is a misnomer. That means ये इसका गलत नाम पड़ा हुआ है. डार्क रिएक्शन इसका नाम गलत पड़ा हुआ है क्योंकि लोगों को ऐसा लगता है डार्क रिएक्शन का मतलब होता है कि ये जो रिएक्शन होती है अंधेरे में चलती है, रात में चलती है, मगर ऐसा कुछ नहीं होता. वी विल डेफिनेटली सी दैट. ओके, लेट्स जस्ट कम हियर अगेन. तो लाइट रिएक्शन जो होती है जिसके अंदर सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, कैप्चरिंग ऑफ सनलाइट विद द हेल्प ऑफ अ पिगमेंट्स नोन एज क्लोरोफिल दैट वी हैव डिस्कस्ड इन द प्रीवियस लेक्चर. तो लाइट रिएक्शन में सबसे पहले हम सनलाइट को कैप्चर करेंगे और सनलाइट को कैप्चर करके हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर हाई एनर्जी इंटरमीडिएट्स का फॉर्मेशन करेंगे. हाई एनर्जी इंटरमीडिएट्स का हम लोग यहाँ पर फॉर्मेशन करेंगे. और वो हाई एनर्जी इंटरमीडिएट्स क्या होते हैं, एटीपी एंड एनएडीपीएच2. वी विल डेफिनेटली सी दैट व्हाट आर दीज कंपाउंड्स, एटीपी एंड एनएडीपीएच2. एंड दीज हाई एनर्जी इंटरमीडिएट्स देन विल बी यूज्ड ड्यूरिंग द
डार्क रिएक्शन, जो हमने लाइट रिएक्शन के दौरान सनलाइट को कैप्चर करके हाई एनर्जी इंटरमीडिएट्स का फॉर्मेशन किया है, इन इन हाई एनर्जी इंटरमीडिएट दैट इज एटीपी एंड एनएडीपीएच, इन दोनों का हम इस्तेमाल करेंगे ड्यूरिंग द डार्क रिएक्शन। और ये वही डार्क रिएक्शन है जिसके अंदर हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड का रिडक्शन करके फॉर्मेशन करते हैं यहाँ पर ग्लूकोज का। ओके, सो फोटोसिंथेसिस फेजेस कैन बी डिवाइडेड इनटू टू फेज, दैट इज लाइट रिएक्शन एंड द डार्क रिएक्शन। लाइट रिएक्शन इज अ लाइट डिपेंडेंट प्रोसेस, बट डार्क रिएक्शन इज नॉट अ लाइट डिपेंडेंट प्रोसेस। डार्क रिएक्शन को होने के लिए लाइट की जरूरत नहीं होती है, बट लिसन मी केयरफुली, डार्क रिएक्शन को होने के लिए लाइट रिएक्शन के प्रोडक्ट्स की जरूरत पड़ती है, लाइट रिएक्शन के प्रोडक्ट्स की जरूरत पड़ती है। लाइट रिएक्शन में हम सनलाइट को कैप्चर करते हैं और फॉर्मेशन करते हैं हाई एनर्जी इंटरमीडिएट्स का, दैट इज एटीपी एंड एनएडीपीएच, और ये दोनों लाइट रिएक्शन के प्रोडक्ट होते हैं, एटीपी और एनएडीपीएच। एंड लाइट रिएक्शन के प्रोडक्ट एटीपी और एनएडीपीएच दोनों के दोनों इस्तेमाल होते हैं ड्यूरिंग द प्रोसेस कॉल्ड डार्क रिएक्शन। और इस डार्क रिएक्शन के दौरान हम कार्बन डाइऑक्साइड का रिडक्शन करते हैं इनटू द ग्लूकोज मॉलिक्यूल। सो what are the point that you have to remember always, light reaction is a light dependent process, but dark reaction is light independent process, but dark reaction depends on the product of light reaction. Dark reaction ko hone ke liye light reaction ke products ki zarurat padti hai, that is ATP and NADPH2. So I think this is clear now ki dark reaction kabhi bhi andhere mein nahi ho sakti, kyunki dark reaction light reaction ke products pe depend karti hai, aur light reaction सनलाइट की प्रेजेंस में होती है, लाइट रिएक्शन दिन के समय होती है, लाइट रिएक्शन को लाइट की जरूरत पड़ती है। तो दिन के समय क्या होगा, लाइट रिएक्शन, जिस वजह से फॉर्मेशन होगा किसका, NADH2 का और ATP का फॉर्मेशन होगा, और ये दोनों के दोनों इस्तेमाल हो जाएंगे कब, डार्क रिएक्शन में। सो आई होप दैट दिस इज क्लियर नाउ। ओके, लेट्स जस्ट अंडरस्टैंड दीज फेजेस वन बाय वन इन मोर डिटेल। हियर वी कैन सी दैट कि वी हैव ऑलरेडी स्टडीड द व्हेन leaf is transverse section, we have taken the transverse section of a leaf and we have seen the internal structure of the leaf, and here is the mesophyll cell and further this is the chloroplast. Now leaf ke surface par sunlight padti hai, leaf ke surface par sunlight strike karti hai, ultimately ye leaf ke surface pe karti hai and ye upper wali epidermis pe karti hai, aur upper wali epidermis ke andar jaakar ye mesophyll cell ke upar padti hai sunlight, and ultimately this sunlight is perceived by the chloroplast, aur chloroplast ke andar light reaction mein jo sunlight ko capture karta hai, light ko capture karta hai, wo hota hai chlorophyll pigments, and you already know that chlorophyll pigments kahan par hote hain, I have discussed in the previous video lecture ki chlorophyll pigments jo hote hain wo aapke paas mein lage hote hain inside the thylakoid. So you have seen over here is that ki light leaf ke surface par स्ट्राइक कर रही है, उसके बाद लीफ के सरफेस पर जाकर ये लाइट अंदर की तरफ में जाएगी, फिर मेसोफिल सेल के अंदर जाएगी, एंड अल्टीमेटली ये लाइट क्लोरोप्लास्ट के अंदर जाकर थाइलाकोइड के अंदर प्रेजेंट क्लोरोफिल पिगमेंट्स को स्ट्राइक करेगी, क्लोरोफिल पिगमेंट्स इस सनलाइट को कैप्चर करेंगे। सो व्हाट इज द लोकेशन ऑफ द लाइट रिएक्शन, इट इज क्लियर टू नाउ दैट द लोकेशन इज थाइलाकोइड ऑफ क्लोरोप्लास्ट। So the location is thylakoid of chloroplast. So this is the sunlight, and this sunlight is captured by the pigments. Here is the pigment, the chlorophyll pigment. We have discussed what is a pigment is. So pigment kya hote hain? Ye organic compound hote hain, जिसके center में magnesium पाया जाता है. For example, chlorophyll A, and this chlorophyll A can capture a specific wavelength of sunlight. So इस chlorophyll A के molecule ने एक specific wavelength of sunlight को capture किया है, और इस specific wavelength sunlight को capture करके ये water के molecule को break down कर देता है, ये water के molecule को break down कर देता है, here ये वाटर के मॉलिक्यूल को ब्रेक डाउन कर देता है, ये वाटर को हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में ब्रेक डाउन कर देता है। तो लाइट रिएक्शन में क्या होता है, लाइट रिएक्शन में सनलाइट को कैप्चर करा जाता है बाय द पिगमेंट्स प्रेजेंट इन द थाइलाकोइड मेम्ब्रेन इनसाइड द क्लोरोप्लास्ट, और इन ये जो पिगमेंट्स होते हैं सनलाइट को कैप्चर करके वाटर के मॉलिक्यूल को तोड़ देते हैं इनटू द हाइड्रोजन एंड द ऑक्सीजन। अब प्लांट को वाटर कहां से मिला, प्लांट वाटर को इनटेक करते हैं थ्रू द रूट्स, तो थ्रू द रूट्स वाटर को इनटेक करते हैं, एंड विद द हेल्प ऑफ वैस्कुलर बंडल दैट इज जाइलम,
ये जाइलम के जरिए वाटर प्लांट के हर एक पार्ट को पहुंचाया जाता है. सिमिलरली प्लांट के लीव्स को भी ये वाटर दिया जाता है, और ये वही वाटर है जिसको सनलाइट के दौरान, लाइट रिएक्शन के दौरान दो हिस्सों में तोड़ दिया जाता है, हाइड्रोजन एंड द ऑक्सीजन. और यहाँ पर सबसे पहला बाय प्रोडक्ट बन चुका है, रिमेंबर इट इज अ बाय प्रोडक्ट ऑफ द फोटोसिंथेसिस नॉट द प्रोडक्ट. सो सबसे पहला बाय प्रोडक्ट बन जाता है फोटोसिंथेसिस का, दैट इज द ऑक्सीजन. तो यहाँ पर सबसे पहला बाय प्रोडक्ट बन जाता है हमारे पास में, ये रहा, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. तो लाइट रिएक्शन के दौरान एक बाय प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हो चुका है जिसका नाम क्या है, ऑक्सीजन उसका नाम है. सिमिलरली लेट्स मूव फॉरवर्ड. इसके बाद लाइट रिएक्शन में एक तो वाटर के ब्रेक डाउन कर देते हैं हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में, और इसको बोला जाता है फोटोलिसिस ऑफ वाटर, फोटोलिसिस ऑफ वाटर. फोटो मीन्स लाइट एंड लाइसिस मीन्स ब्रेक डाउन. सो वेरी सिंपल, लाइट की प्रेजेंस में ब्रेक डाउन, किसका लाइट की प्रेजेंस में ब्रेक डाउन हो रहा है, वाटर का लाइट की प्रेजेंस में क्या हो रहा है, ब्रेक डाउन हो रहा है. और जैसे ही वाटर वाटर टूट रहा है वहां से क्या लिबरेट हो रही है, ऑक्सीजन लिबरेट हो रही है. आई होप यू विल रिमेंबर दिस इन द अपकमिंग स्लाइड कि जितनी भी ऑक्सीजन ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस रिएक्शन निकलती है वो वाटर के ब्रेक डाउन से निकलती है, प्लीज रिमेंबर दैट. तो जितनी भी ऑक्सीजन निकलती है ड्यूरिंग द फोटोसिंथेसिस रिएक्शन वो कहाँ से निकलती है, वाटर के ब्रेकडाउन से निकलती है. और इसको क्या बोलते हैं, फोटोलिसिस ऑफ वाटर विच अकर ड्यूरिंग द लाइट रिएक्शन. सो लेट्स मूव फॉरवर्ड. लाइट रिएक्शन में पहला काम क्या किया गया, सनलाइट को कैप्चर करके वाटर को ब्रेक डाउन कर दिया गया इनटू द हाइड्रोजन एंड द ऑक्सीजन, और ये ऑक्सीजन एस्केप आउट हो जाती है फ्रॉम द लीव्स. नेक्स्ट, अब ये जो हाइड्रोजन है, ये जो हाइड्रोजन निकला है, ये हाइड्रोजन किसी एक कंपाउंड को दे दिया जाएगा, किसी एक मॉलिक्यूल को दे दिया जाएगा. लेट्स सी फर्दर. सो दूसरा काम क्या होता है लाइट रिएक्शन में, सेकंड लाइट रिएक्शन में फॉर्मेशन होता है हाई एनर्जी इंटरमीडिएट्स का, हाई एनर्जी इंटरमीडिएट्स का फॉर्मेशन होता है. वी आर कॉलिंग देम इंटरमीडिएट्स बिकॉज ये जो इंटरमीडिएट्स होते हैं ये ड्यूरिंग द फोटोसिंथेसिस रिएक्शन बनते हैं और ड्यूरिंग द फोटोसिंथेसिस रिएक्शन खत्म भी हो जाते हैं. दैट मीन्स ये प्रोडक्ट के रूप में कभी भी निकल कर नहीं आएंगे ड्यूरिंग द फोटोसिंथेसिस रिएक्शन. सो हाई एनर्जी इंटरमीडिएट्स का मतलब क्या है, सबसे पहले हमें पता है कि लाइट रिएक्शन में सनलाइट को कैप्चर करके वाटर को ब्रेक डाउन कर देते हैं जिसमें से ऑक्सीजन एस्केप आउट हो जाती है फ्रॉम द लीफ. बट वहां पर एक और चीज का फॉर्मेशन होता है, दैट इज हाइड्रोजन. ये हाइड्रोजन एक मॉलिक्यूल को दे दिया जाता है और उस मॉलिक्यूल का नाम होता है NADPH2. सो दिस इज NADPH2, हाई एनर्जी इंटरमीडिएट्स जिसके पास में वाटर के हाइड्रोजन होते हैं. फर्दर यहाँ पर और किसका फॉर्मेशन होता है लाइट रिएक्शन के दौरान, यहाँ पर दूसरी चीज का फॉर्मेशन होता है, दैट इज ATP का फॉर्मेशन होता है. सो लाइट रिएक्शन में दो चीजें होती हैं, सनलाइट को कैप्चर करके वाटर का ब्रेकडाउन किया जाता है और दूसरा फॉर्मेशन किया जाता है किसका, हाई एनर्जी इंटरमीडिएट्स का. तो मैंने जैसे कि पहले डिस्कस किया था कि हमें कार्बन डाइऑक्साइड को रिड्यूस करना है इनटू द ग्लूकोज. सो रिडक्शन के लिए हमें एक रिड्यूसिंग एजेंट चाहिए, हमें हाइड्रोजन डोनर चाहिए. सो हाइड्रोजन डोनर है कौन, हाइड्रोजन डोनर यहाँ पर वेरी सिंपल कौन है, वाटर है यहाँ पर हाइड्रोजन डोनर. और ये वाटर अपने हाइड्रोजन किसको देगा, कार्बन डाइऑक्साइड को देगा और इसको रिड्यूस कर देगा, किसके अंदर रिड्यूस कर देगा, ड्यूरिंग डार्क रिएक्शन ग्लूकोज के अंदर. और यहाँ से ये जो ऑक्सीजन है, ये ऑक्सीजन यहाँ से एस्केप आउट हो जाएगी. सो वेरी सिंपल. तो लाइट रिएक्शन, इट इज क्लियर टू नाउ. तो लाइट रिएक्शन के दौरान सनलाइट को कैप्चर किया गया है, आई एम रिपीटिंग अगेन अगेन सो दैट यू कैन रिमेंबर इट वेरी वाइसली. सो लाइट रिएक्शन में सनलाइट को कैप्चर करते हैं, वाटर को ब्रेक डाउन करते हैं, वाटर में से जो ऑक्सीजन निकलती है इट इज डिफ्यूजेस आउट ऑफ द लीफ सरफेस, और जिसमें से जो हाइड्रोजन होता है ये हाइड्रोजन दे दिया जाता है एक हाई एनर्जी इंटरमीडिएट को जिसका नाम क्या है, NADPH2. एंड ये NADPH2 अब वाटर के जो हाइड्रोजन है ये सप्लाई कर देगा किसको, कार्बन डाइऑक्साइड को, जिस वजह से फॉर्मेशन होगा यहाँ पर किस कंपाउंड का, ग्लूकोज का फॉर्मेशन होगा ड्यूरिंग द डार्क रिएक्शन. और यहाँ पर एक और हाई एनर्जी इंटरमीडिएट बनता है, दैट इज ATP. सो हियर द सेम डायग्राम, यहाँ से होगा क्या, यहाँ पर सनलाइट पड़ रही थी और लाइट रिएक्शन हो रही थी, और लाइट रिएक्शन में यहाँ पर बाहर क्या निकल रही थी, कार्बन ऑक्सीजन यहाँ से बाहर निकल रही थी, ऑक्सीजन ऑक्सीजन गैस यहाँ से बाहर निकल रही है. तो थाइलाकॉइड के अंदर लाइट रिएक्शन हो रही है और थाइलाकॉइड के अंदर से ही ऑक्सीजन डिफ्यूज आउट हो रही है, फिर क्लोरोप्लास्ट में से ऑक्सीजन निकल रही है, देन एक सेल के अंदर से ऑक्सीजन निकलेगी, फर्दर यहाँ से सारे के सारे सेल क्या रिलीज करेंगे, ऑक्सीजन रिलीज करेंगे. और ये ऑक्सीजन हमें जैसे कि पता है कि लीफ के सरफेस पे छोटी छोटी ओपनिंग्स होती हैं, तो इन ओपनिंग्स के जरिए ये ऑक्सीजन यहाँ से डिफ्यूज आउट हो जाएगी. सो व्हाट इज द फंक्शन ऑफ स्टोमेटा नाउ, स्टोमेटा
दीज आर द माइन्यूट ओपनिंग प्रेजेंट ऑन द सर्फेस ऑफ लीफ, और ये लीफ के सर्फेस पर गैसेस के एक्सचेंज में मदद करते हैं, ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड के एक्सचेंज में मदद करते हैं ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस रिएक्शन. रिमेंबर दैट ऑक्सीजन गैस बाहर निकलती है लीफ के सर्फेस से और कार्बन डाइऑक्साइड इज टेकन इन. सो यही वो रास्ता है जिसके जरिए कार्बन डाइऑक्साइड भी अंदर आएगी लीफ के सरफेस के अंदर आएगी और सेल के अंदर आएगी, एंड फर्दर वो कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ पर चली जाएगी, क्लोरोप्लास्ट के अंदर चली जाएगी. सो ड्यूरिंग द रिएक्शन फोटोसिंथेसिस ये जो लीफ है ये लीफ क्या रिलीज कर रही है, ऑक्सीजन रिलीज कर रही है, और ये लीफ क्या अंदर ले रही है, कार्बन डाइऑक्साइड अंदर ले रही है थ्रू द माइन्यूट ओपनिंग दैट इज स्टोमेटा विच इज गार्डेड बाय द गार्ड सेल्स. ओके, नाउ लाइट रिएक्शन इज परफेक्टली क्लियर टू यू नाउ. सो लाइट रिएक्शन में बस हमने तीन ही काम किए हैं, कैप्चरिंग ऑफ सनलाइट, स्प्लिटिंग ऑफ वाटर इन द प्रेजेंस ऑफ सनलाइट, एंड फर्दर फॉर्मेशन ऑफ हाई एनर्जी इंटरमीडिएट्स. ड्यूरिंग लाइट रिएक्शन यहाँ पर जितनी भी ऑक्सीजन निकलती है, ये जितनी भी ऑक्सीजन यहाँ से निकल रही है हमें पता है ये वाटर के ब्रेकडाउन से निकल रही है. वाटर के अंदर जो ऑक्सीजन होती है यही बाहर निकलती है इन द फॉर्म ऑफ ऑक्सीजन मॉलिक्यूल दैट वी आर ब्रीदिंग इन राइट नाउ. फर्दर लेट्स अंडरस्टैंड द डार्क रिएक्शन, द डार्क फेज. As we have already discussed that it is a misnomer. It is a misnomer because it does not occur during night. ये रात के समय नहीं होती है. We already know the very important point. It is a light independent phase. Light independent phase. And one more thing important over here is ki dark reaction is dependent on the products of light reaction. Very very important. Aur light reaction ke products kya the, ATP and NADPH2. Very good. और लाइट रिएक्शन का बाय प्रोडक्ट क्या है, ऑक्सीजन. और ऑक्सीजन कहां से आती है, वाटर के ब्रेकडाउन से आती है. सो नाउ व्हाट इज द लोकेशन ऑफ द डार्क रिएक्शन, डू यू रिमेंबर द लोकेशन ऑफ द लाइट रिएक्शन, इट इज द थायलाकॉइड ऑफ द क्लोरोप्लास्ट. यस, बट व्हाट इज द लोकेशन फॉर द डार्क रिएक्शन, रिमेंबर दैट कि यहां पर क्लोरोप्लास्ट के अंदर इस प्रोटीनेशियस फ्लूइड को हमने क्या बोला था, स्ट्रोमा. एंड स्ट्रोमा के अंदर एक प्रोटीनेशियस एंजाइम होता है दैट इज यस रुबिस्को. Rubisco, remember, it is the most abundant protein of the whole biosphere. Yes, you remember that. So, dark reaction, it does not occur during the night. First thing first. Next, it is a light independent phase, whereas light reaction is light dependent phase. It directly depends on the light, but dark reaction does not depend on the light. Further, तो डार्क रिएक्शन डिपेंड किस पे करता है, डार्क रिएक्शन डिपेंड करता है लाइट रिएक्शन के प्रोडक्ट्स पे जो लाइट रिएक्शन बनाता है ड्यूरिंग द डे. That is ATP and NADPH2. और light reaction का byproduct क्या है, oxygen. और dark reaction कहाँ पर होती है, जहाँ पर enzyme पाया जाता है, that is Rubisco. और ये enzyme कहाँ पर होता है, chloroplast के stroma में होती है. So now location is pretty much clear to you. Light reaction thylakoid में होती है, thylakoid में जहाँ पर pigments होते हैं, क्योंकि pigments ही sunlight को capture कर सकते हैं during the light. And dark reaction कहाँ पर होती है, जहाँ पर enzyme पाया जाता है, और वो कहां पर होता है, स्ट्रोमा में होता है. सो लेट्स जस्ट अंडरस्टैंड कि डार्क रिएक्शन में एक्चुअल में होता क्या है. सो दिस जीनियस साइंटिस्ट यू आर सीइंग ओवर हियर इज हियर मेल्विन केल्विन, एंड ही गॉट द नोबेल प्राइज फॉर द डिस्कवरी ऑफ द डार्क रिएक्शन ऑफ द बायोसिंथेटिक फेज, एंड द साइकिल नेम्ड इज केल्विन साइकिल. एंड ड्यूरिंग विच केल्विन साइकिल में हम क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को रिड्यूस करते हैं किसके अंदर, ग्लूकोज के अंदर, C6H12O6 के अंदर हम इसको क्या करते हैं, रिड्यूस करते हैं. ओके, सो कार्बन डाइऑक्साइड को हम डार्क रिएक्शन में क्या करते हैं, रिड्यूस करते हैं इनटू द C6H12O6 दैट इज ग्लूकोज विद द हेल्प ऑफ द एंजाइम दैट इज यस रुबिस्को, द हेल्प ऑफ एंजाइम रुबिस्को एंड द हाई एनर्जी इंटरमीडिएट्स दैट यू फॉर्मड ड्यूरिंग द लाइट रिएक्शन. और वो क्या है, हाई एनर्जी इंटरमीडिएट्स थे दैट इज ATP एंड NADPH2. और NADPH2 के पास जो हाइड्रोजन है वो किसके हाइड्रोजन थे, वो हाइड्रोजन थे वाटर के हाइड्रोजन थे. NADPH2 के पास में जो हाइड्रोजन है वो किसके थे, वाटर के थे. सो अल्टीमेटली वाटर इज द हाइड्रोजन डोनर फॉर द
रिएक्शन ऑफ फोटोसिंथेसिस, जिसमें हम कार्बन डाइऑक्साइड को रिड्यूस कर देते हैं इनटू द ग्लूकोज, एंड दिस अकर वाया केल्विन साइकिल डिड्यूस बाय दिस जीनियस साइंटिस्ट नोन एज मेल्विन केल्विन. ओके, नाउ इट इज वेरी मच क्लियर टू नाउ व्हाट इज अ लाइट रिएक्शन एंड व्हाट इज अ डार्क रिएक्शन. तो फोटोसिंथेसिस दो फेज में होती है, लाइट रिएक्शन में होती है और डार्क रिएक्शन में होती है. सबसे पहले हमेशा जैसे ही दिन निकलता है, जैसे ही सूरज निकलता है, सबसे पहले हमेशा लाइट रिएक्शन ही चालू होती है, और उस लाइट रिएक्शन से फॉर्मेशन होता है किसका, एटीपी और एनएडीपीएच2 का. और जैसे ही एटीपी और एनएडीपीएच2 बन जाते हैं, वहीं से क्या स्टार्ट हो जाती है आपके पास में, एक डार्क रिएक्शन स्टार्ट हो जाती है. तो लाइट रिएक्शन इज ऑलवेज फॉलोड बाय द डार्क रिएक्शन. नेक्स्ट, लेट्स जस्ट समराइज द फोटोसिंथेसिस इक्वेशन. एंड लेट मी टेल यू दैट कि ये जो फोटोसिंथेसिस की इक्वेशन आपकी स्क्रीन पे भी दिख रही है, जो लिखी हुई है सामने, इट इज अ रॉन्ग इक्वेशन. देखते हैं कैसे. आपको ऐसा लग रहा है कि ये इक्वेशन बिल्कुल ठीक है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड किसमें रिड्यूस हो रहा है, ग्लूकोज के अंदर रिड्यूस हो रहा है, और वाटर के अंदर से क्या बाहर निकल रही है, ऑक्सीजन बाहर निकल रही है, और वाटर के जो हाइड्रोजन है वो किसको सप्लाई किए जा रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को सप्लाई किए जा रहे हैं, एंड इट इज अ बैलेंस्ड रिएक्शन. इसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, मगर दिस रिएक्शन इज प्रीटी मच इनकरेक्ट. लेट्स अंडरस्टैंड व्हाई. इस रिएक्शन में आपको क्या दिख रहा है, यहां पर ऑक्सीजन के 12 एटम्स हैं. ऑक्सीजन के कितने एटम्स हैं, 12 एटम्स हैं. एंड हमने ये पढ़ा है कि जितनी भी ऑक्सीजन ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस रिएक्शन आती है, वो किसके ब्रेकडाउन से आती है, वो वाटर के ब्रेकडाउन से आती है. सो यू ऑलरेडी रिमेंबर दैट ड्यूरिंग द लाइट रिएक्शन, कि सनलाइट को कैप्चर करके वाटर का ब्रेकडाउन करते हैं, और जैसे ही वाटर का ब्रेकडाउन होता है, वहां पर क्या बाहर निकलती है, ऑक्सीजन बाहर निकलती है. सो जितनी भी ऑक्सीजन ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस रिएक्शन आती है, वो हमेशा कहाँ से आएगी, वो वाटर के ब्रेकडाउन से आएगी. सो जस्ट लेट्स जस्ट सी ओवर हियर इज दैट, कि यहाँ पर तो ऑक्सीजन के खाली 6 एटम्स हैं. यहाँ पर ऑक्सीजन के खाली कितने एटम्स हैं, 6 एटम्स हैं. सो हाउ इज इट पॉसिबल नाउ कि हमने वाटर के अंदर ऑक्सीजन के 6 एटम लिए हैं, 6 एटम लिए हैं, मगर प्रोडक्ट में ऑक्सीजन के 12 एटम्स निकल रहे हैं. ऐसे कैसे पॉसिबल हो सकता है. इसका मतलब ये रिएक्शन आपको ये बता रही है कि बाकी के 6 एटम्स जो ऑक्सीजन के हैं, वो कहाँ से आ रहे हैं, वो कार्बन डाइऑक्साइड से आ रहे हैं, जो कि बिल्कुल ही गलत है. सो this is a very wrong reaction, and we can easily prove that with the help of radioisotopic technique, with the help of radioactivity technique that we will discuss in a bit, ki kaise hum ye prove kar sakte hain ki jo bhi oxygen aa rahi hai wo sari ki sari oxygen kahan se aati hai, water ke breakdown se aati hai. Let us understand a very correct equation of the photosynthesis reaction. Yes, so this is the correct equation for the photosynthesis reaction, जिसके अंदर बिल्कुल balance reaction है, और यहाँ पर आपको क्या दिखाई दे रहा है, कितने again 12 atoms of oxygen, and यहाँ पर भी कितने हैं, यहाँ पर भी 12 atoms है oxygen के, और this reaction balance reaction confirms that कि यहाँ पर जितनी भी oxygen आती है वो कहाँ से आती है, water से आती है. Let's just understand it with a very easy experiment. हमें चीजों को ट्रेस करने के लिए, जैसे मुझे ट्रेस करना है, जैसे कि मुझे पता करना है कि ये ऑक्सीजन कहाँ से आ रही है, ये ऑक्सीजन वाटर से आ रही है या फिर ये ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड से आ रही है, क्योंकि दोनों के ही मॉलिकुलर फॉर्मूले में ऑक्सीजन प्रेजेंट है. सो काफी बार हो सकता है आपको कि ये लगे कि ये जो ऑक्सीजन है वो कार्बन डाइऑक्साइड से आती है, मगर इस चीज को प्रूव करने के लिए हम यहाँ पर इस्तेमाल करते हैं रेडियो आइसोटोपिक टेक्निक का, या फिर रेडियो एक्टिविटी टेक्निक का. रेडियो आइसोटोपिक टेक्निक मतलब हम नॉर्मल ऑक्सीजन ना लेकर, नॉर्मल ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल को ना लेकर, हम एक दूसरे ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल को लें जो कि रेडियो एक्टिव है. दैट मीन्स इट एमिट सम रेडिएशन. ये जो ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल है, ये वाला जो ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल है जिसके ऊपर डॉट लगा हुआ है, ये कुछ रेडिएशन निकालता है, अपने अंदर से, और इसको हम ट्रेस कर सकते हैं कि ये आया कहाँ से है. सिमिलरली ये जो नॉर्मल ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल है, ये रेडिएशन नहीं निकालेगा और हम इसको ट्रेस नहीं कर सकते हैं. सो हम रेडियो आइसोटोपिक टेक्निक की मदद से हम ये ट्रेस कर सकते हैं कि एक्चुअल में वो कंपाउंड है कहाँ और वो कंपाउंड आया कहाँ से था. लेट्स अस अंडरस्टैंड दैट विद अ फ्यू एग्जांपल. ओके, in the first example here, let's just make this hydrogen you are seeing over here, is that this hydrogen, this one, we are making it radioactive. That means it will emit radiation, and we can definitely easily detect that. So agar ye radiation nikal raha hai, aur hame jaise hi photosynthesis ki reaction ho jayegi, jaise hi photosynthesis reaction khatam ho jayegi, to yahan par formation hoga kiska,
यहाँ पर फॉर्मेशन होगा प्रोडक्ट्स का, यहाँ पे प्रोडक्ट्स का फॉर्मेशन होगा, और इन प्रोडक्ट्स के अंदर जो रेडियो एक्टिविटी है वो मुझे दिखाई दी दो जगह पर, वो मुझे दो जगह पर दिखाई दी, वो मुझे एक ग्लूकोज के मॉलिक्यूल के अंदर रेडियो एक्टिविटी दिखाई दी और दूसरा मुझे इस वाटर के मॉलिक्यूल के अंदर रेडियो एक्टिविटी दिखाई दी। सिंपल। तो इसका ये मतलब है कि ये जो रेडियो एक्टिव हाइड्रोजन है, ये जो रेडियो एक्टिव हाइड्रोजन है, एक तो ये ग्लूकोज के अंदर गई है और दूसरा ये किसके अंदर गई है, वाटर के अंदर गई है, तभी तो मैं इसको प्रोडक्ट साइड में डिटेक्ट कर पा रहा हूँ। सो दीज आर द रिएक्टेंट मॉलिक्यूल, ये रिएक्टेंट है और जैसी रिएक्शन खत्म हो जाएगी इनका फॉर्मेशन होगा, किनका फॉर्मेशन होगा, इन प्रोडक्ट्स का फॉर्मेशन होगा। और रिएक्टेंट साइड में हमने वाटर के अंदर जो हाइड्रोजन है, वाटर के अंदर जो हाइड्रोजन है, हमने वो कैसे ली है, हमने वो रेडियो आइसोटोपिक ली है। इसका मतलब हम इस चीज को डिटेक्ट कर सकते हैं, ये रेडिएशन एमिट करेगा। तो जैसे ही फोटोसिंथेसिस रिएक्शन खत्म हो जाती है, वहां पर फॉर्मेशन होता है तीन कंपाउंड का, ग्लूकोज का, ऑक्सीजन एज अ बाय प्रोडक्ट एंड वाटर एज अ बाय प्रोडक्ट। हमारे पास मेन प्रोडक्ट क्या है, ग्लूकोज है। और जैसे रिएक्शन खत्म हुई, मैंने आइसोटोपिक टेक्निक का इस्तेमाल करा, मैंने डिटेक्शन मेथड का इस्तेमाल करा और मुझे ये पता लगा कि जो रेडियो एक्टिविटी है, जो वाटर रेडियो एक्टिव में हाइड्रोजन था, वो कहाँ कहाँ पर गया, ग्लूकोज के अंदर गया और वाटर के अंदर गया। ओके, सो यहाँ से जो ये हाइड्रोजन हमने रेडियो एक्टिव लिया था, ये कहाँ कहाँ पर गया, एक तो ग्लूकोज में गया और दूसरा वाटर में गया। लेट्स जस्ट मूव फॉरवर्ड विद अनदर एग्जाम्पल। अब हमने क्या करा, हमने वाटर के अंदर जो ऑक्सीजन है हमने उसको रेडियो एक्टिव ले लिया, वाटर के अंदर जो ऑक्सीजन है हमने उसको रेडियो एक्टिव ले लिया, जस्ट टू ट्रेस कि ये ऑक्सीजन जाती कहाँ पर है। ओके, एंड मुझे ये मिला, जैसे ही फोटोसिंथेसिस रिएक्शन खत्म हो गई, मुझे ये मिला कि ऑक्सीजन जो बाहर निकल रही है, डिफ्यूज आउट हो रही है, ये वाली जो ऑक्सीजन डिफ्यूज आउट हो रही है, बस वही रेडियो एक्टिविटी शो कर रही है, बाकी ग्लूकोज के अंदर प्रेजेंट ऑक्सीजन रेडियो एक्टिविटी नहीं शो कर रही और वाटर के अंदर प्रेजेंट ऑक्सीजन रेडियो एक्टिविटी शो नहीं कर रही है। सो दिस कंफर्म्स दैट जितनी भी ऑक्सीजन निकलती है ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस रिएक्शन, वो कहाँ से आती है, वो आती है वाटर के ब्रेकडाउन से। सो लेट्स जस्ट मूव फॉरवर्ड। थर्ड वाला, दिस इज अ होमवर्क फॉर यू एंड इन दिस व्हाट व्हाट आई हैव डन इज, इसके अंदर अब हम क्या करेंगे ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस रिएक्शन, अब हम कार्बन के मॉलिक्यूल को रेडियो एक्टिव लेंगे, अब हम इस कार्बन के मॉलिक्यूल को रेडियो एक्टिव लेंगे और आपको ये बताना है जैसे रिएक्शन खत्म हो जाएगी आपको रेडियो एक्टिविटी कहाँ कहाँ पर दिखाई देगी, आपको रेडियो एक्टिविटी कहाँ कहाँ पर दिखाई देगी। हमें रेडियो एक्टिविटी दिखाई देगी ग्लूकोज के अंदर, हमें रेडियो एक्टिविटी दिखाई देगी ऑक्सीजन के अंदर, या फिर हमें रेडियो एक्टिविटी दिखाई देगी वाटर के अंदर। सो दिस इज अ होमवर्क फॉर यू एंड यू कैन जस्ट आंसर मी फॉर दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन इन द कमेंट सेक्शन बिलो।